अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बता रहा हूँ कि आप जो है किसी अपनी मिक्सर जो होती है के ऑडियो की हो या जो भी हो या किसी एम्पलीफायर से जो है आप ओरिजिनल ऑडियो मोबाइल में कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले तो ये आपको एक हैंडमेड ये बनाना पड़ेगा कनेक्टर, जिसमें आप देख सकते हैं कि एक जो है वी सॉकेट लगा हुआ है, एक बड़ा एम्पलीफायर वाला कनेक्टर लगा हुआ है फीमेल, और एक फ़ीमेल कनेक्टर जो है वो छोटा, जिसमें ये वाली पिन लगती है यानी मोबाइल वाला, वो इसमें लगा हुआ है। तो आपने ये जो है किसी बोर्ड में या तो फिट कर देनी है या इनको आप वैसे ही लगा सकते हैं। इनकी डायग्राम बस सिंपल सी है कि इसका जो ग्राउंड है उसको आपने इन तीनों का ग्राउंड आपस में लगा देना है, और जो इनका प्लस वाला पोल है वो आप आपस में आप लोगों ने लगा लेना है। यानी अगर इसकी डायग्राम की बात की जाए तो इसकी डायग्राम को यूँ होगी कि फ़र्ज़ करें ये एक बड़ा कनेक्टर लगा हुआ है जो कि एम्पलीफायर वाला है, उसके साथ ये एक छोटा कनेक्टर लगा हुआ है, और यहाँ पर जो है एवी केबल्स लगी हुई हैं। तो इनका ये ग्राउंड हो गया और ये इनका प्लस वाला पोल हो गया, और इसका जो है यहाँ पर ये प्लस होता है अंदर वाला सिरा, और जो बाहर वाला होता है ग्राउंड होता है। और इसके भी यहाँ पर दो बने होते हैं, जो बाहर वाला होता है वो ग्राउंड होता है और जो अंदर वाला यहाँ से मुड़कर आता है वो इसका प्लस होता है। तो आपने जो इसका प्लस है इसके साथ और इसका ग्राउंड इसके साथ और इसका जो ग्राउंड है फिर आगे लेकर इन दोनों के साथ ग्राउंड कर देना है। जो प्लस है इसका प्लस यहाँ से, मतलब इन तीनों का प्लस एक साथ और ग्राउंड जो है वो एक साथ लगा लेना है। उसको लगाने के बाद आप जो है इसको इसमें फिट करके तो फिर आप चाहें तो इसमें जो ये वाला माइक है ये यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ज़रूरत ये पड़ेगी कि अगर इसमें आप ये वाला फ़ोन रैक लगा देते हैं माइक यहाँ पर माइक्रोफोन, तो ये आपको ऑडियो बाहर देगा इसके ज़रिए भी इससे आप ले सकते हैं। तो ये एक आपको हुजा का ओरिजिनल माइक जो मिल जाता है अमूमन एम्पलीफायर वाली दुकानों से, तो अच्छा हुजा का आप कोई सा भी ले सकते हैं। तो उसके लिए फिर आपके पास ये एक पिन होती है जिसमें ये एक इशारिया 5 वोल्ट का सेल डाला जाता है। तो इसके अलावा जो है आप इसमें एम्पलीफायर से जो है कि किस तरह से रिकॉर्डिंग ले सकते हैं, तो उसका तरीका सिंपल है। आपने ये एक इस तरह का कनेक्टर लेना है, बाज़ार से वैसे मिल जाता है, और एक इस तरह का कनेक्टर लेना है जो बड़ा सा होता है, और ये एक छोटा सा। इनका जो ग्राउंड है उसको आपस में आपने जोड़ देना है दोनों का, एक वायर लेके। ये तकरीबन 30 रुपए की वायर आपको जो है मीटर के तकरीबन 10 मीटर जो है ये बहुत कम कीमत में आती है। ये 10 मीटर तक जो है आपको मिल जाती है 50 रुपए की। तो आपने इतनी नहीं लेनी, तकरीबन ये जितनी आपको ज़रूरत है, जहाँ तक आप रिकॉर्डिंग लेकर जाना चाहते हैं तो वो ले लेनी है। तो उसके लिए अगर आपकी जो के वहाँ से मिक्सर है, मिक्सर में अगर आप चाहें तो इस तरह की जो केबल्स हैं उनको यहाँ लगाकर या मिक्सर में या मोबाइल में लगा दें और फिर यहाँ पर कनेक्टर लगा दें। या अगर आप सिंपली यूज़ करना चाहते हैं तो आपको चाहिए एक इस तरह की OTG, ये जो कार्ड होता है कंप्यूटर वाला, इसमें अगर आप OTG लगा देंगे तो इसको आप मोबाइल में लगा कर तो इसमें जो ये है ये माइक की वायर लगा सकते हैं। तो ये यहाँ पर इसके ऊपर लिखा हुआ है, एक तरफ जो हेडफोन का एक तरफ माइक का है। तो ये यहाँ पर आ गया। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, आप मिक्सर में भी ये यूज़ कर सकते हैं। तो हमारे पास जो अमूमन ये इस तरह के ये एम्पलीफायर पड़े होते हैं, तो इनमें आप कैसे लगा सकते हैं। तो हर का अपना तरीका होता है। तो इसमें लगाने के लिए मैं अभी आपको इसके पीछे ले जाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कनेक्टर, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें ये दो ऑप्शन लिखे हुए हैं। एक जो है वो लाइन आउट का लिखा हुआ है यहाँ पर, और दूसरा जो है ये आपको देख रहा है टेप रिकॉर्ड का। तो ये दोनों ही होते हैं। जो ये वाला होता है तो इससे ज़रा जो है करंट ज़्यादा निकलता है, साउंड क्वालिटी जो होती है वो बेहतर होती है। और जो दूसरा इसके साथ लगा हुआ है तो इसमें साउंड क्वालिटी थोड़ी कम होती है और इससे जो करंट की मकदार है वो थोड़ी कम निकलती है। तो जो इस प्रकार का आपके पास कनेक्टर है ये वाला इस तरह का, तो आपने वो यहाँ पर लगा देना है। अब यहाँ पर लगाने के बाद ये वाला जो है ये आपके सामने जो कार्ड है म्यूज़िक वाला साउंड वाला 3D, तो इसका जो ये माइक वाला सिरा है यहाँ पर जो माइक लगा हुआ है, तो इसमें आप लगा देंगे माइक वाले सिरे में इसको। तो ये कैमरामैन आपको दिखा सकता है यहाँ पर। तो ये आप यहाँ लगा देंगे और फिर इसको आगे से आप मोबाइल में लगा देंगे। तो जैसे ही आप इस पर बोलेंगे फिर मिक्सर को ऑन करके या जो आपकी एम्पलीफायर है जो भी है, तो जो क्लियर आवाज़ है वो आपके मोबाइल में आएगी। वैसे अगर मोबाइल के अपने माइक से रिकॉर्ड किया जाए तो स्पीकर्स का जो आवाज़ होता है, जो डब्बे लगे होते हैं बड़े, तो उनसे जो है बेहतर रिकॉर्ड आप नहीं कर पाते। तो इस तरह जो है आपको बेहतर ओरिजिनल साउंड क्वालिटी इसकी जो है मिल जाएगी। आप इसमें लगाएं तो बेहतर है, इसमें भी आप लगा सकते हैं। उसके अलावा जो वो मैंने आपको एक बना कर दिखाया है ये हैंडमेड ये वाला, तो इसका आपको फ़ायदा ये है
कि अगर आप चाहें तो इस पे ये वाली जो केबल है, ये वाली केबल, तो इसको आप यहाँ लगा दें, एक यहाँ पर और वाइट वाली यहाँ पर, और फिर इसको आपने लगा देना है मोबाइल में। इसको आपने मोबाइल में लगा देना, यानी उस वो जो है कार्ड, आपके पास जो कार्ड है मोबाइल वाला, उसमें आपने उसको लगा देना है। मतलब ये वाला जो कार्ड है, ये वाला कार्ड यहाँ पर, अब ये आपने मोबाइल में लगा दिया। अब इसका अगला जो मैं फ़ायदा आपको बताने जा रहा हूँ, तो आप जो है यहाँ पर डायनामिक माइक जो होता है वो बड़ा, वो माइक दिखाना, हाँ, ये बड़ा सा डायनामिक माइक जो है आपका, इसको अगर आप यहाँ पर लगा देंगे, ये वाला माइक, तो आप ये बड़ा माइक भी इस तरह मोबाइल के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और आप क्लियर आवाज़ ले सकते हैं। और आप जो है कहीं पर भी जाके इसको रिकॉर्ड कर सकते हैं, दोस्तों में, महफिलों में, कहीं पर भी आपको इस तरह की रिकॉर्डिंग की ज़रूरत पेश हो तो आप इसमें लगाकर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। दुआओं में याद रखिए, हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए और ऐसी और मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए हमें हमारे बेल आइकॉन का जो नोटिफिकेशन है उसको ऑल पर कर दीजिए। शुक्रिया।